बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त, खुशबूदार और धमाकेदार हाईवे स्टाइल कड़क चाय की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। हाईवे और रेस्टोरेंट वाले आखिर चाय में ऐसी कौन सी चीज़ डालते हैं कि उनकी चाय बहुत ही मज़ेदार लगती है और सारे दिन की थकन उतर जाती है। आज वो सीक्रेट आपके साथ शेयर करूँगी। ये इतनी मज़े की चाय बनके तैयार होती है कि इसको पीते ही आपकी सारे दिन की थकन उतर जाएगी और आप हो जाएंगे एकदम चुस्त और फ्रेश। बहुत ही आसान सी इसके टिप्स हैं जिनको हमने फॉलो करना है। तरीका तकरीबन सभी का चाय बनाने का वही होता है, तो इसमें बस थोड़ी सी बातें ऐसी होती हैं जिनका अगर हम थोड़ा सा ध्यान कर लें तो हम लोगों की चाय भी बिल्कुल होटल जैसी बनेगी और बहुत ही कड़क और लाजवाब चाय बनती है इस तरीके से। तो चलिए हम रेसिपी देख लेते हैं कि किस तरह से ये कड़क और लाजवाब चाय बन के तैयार होगी। तो सबसे पहले हम एक पैन में 1 कप पानी डालेंगे। यहाँ 2 कप चाय की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अब इसी कप से मेजर करते हुए मैं 2 कप दूध ऐड करूँगी। दूध मैं जो आम खुला दूध हमारे घरों में आता है भैंस का, फुल फैट मिल्क, वही ऐड कर रही हूँ, क्योंकि होटल या हाईवे वाले जो चाय बनाते हैं ना वो खुला दूध ही इस्तेमाल करते हैं भैंस का। तो 2 कप दूध और 1 कप पानी डालकर मैंने फ्लेम ऑन कर दिया है और अब इसको बॉयल आने तक पकने देंगे। तो जब तक हमारा दूध पक रहा है तब तक हम इसका नेक्स्ट स्टेप देख लेते हैं कि वो क्या है। तो देखिए यहाँ पे मैंने अदरक का 1 इंच का टुकड़ा लिया है और 2 अदद सब्ज़ इलायचियाँ ली हैं। तो जब तक दूध पक रहा है तब तक हम अदरक को छील लेते हैं और देखते हैं कि हम क्या करने लगे हैं। तो अदरक डालने से हमारे जो पूरे दिन की थकन है ना वो उतर जाएगी और इसका फ्लेवर इतना ज़बरदस्त लगता है इस चाय में कि आप यकीन मानिए बहुत ही लाजवाब जायका आएगा इस चाय में। तो हम सोचते हैं ना कि हाईवे वाले या होटल की जो हम चाय पीते हैं इसमें एक अलग से जायका और मज़ा क्यों आता है, क्या चीज़ वो डालते हैं। तो इसी वजह से आता है कि वो लोग चाय में अदरक का इस्तेमाल करते हैं और इसे पीने से ही बहुत ज़्यादा राहत और सुकून मिलता है। और अगर हमारा सर भारी हो रहा हो या सर में दर्द हो रही हो तो एकदम से सर हल्का हो जाता है और सर में दर्द भी ख़त्म हो जाती है। बहुत ही सुकून और आराम महसूस होता है इस चाय को पीने से। तो यहाँ देखिए मैंने 1 इंच का जो अदरक का टुकड़ा था उसे छील लिया था और उसे मैंने पीस लिया है और इसके साथ ही मैंने इसमें 2 जो सब्ज़ इलायचियाँ थी बड़े साइज़ की उनको भी मैंने डाल के कूट लिया है ताकि जो उसके दाने हैं ना वो भी अलग हो जाएँ और पिस जाएँ। तो देखिए यहाँ पे ये कुट चुका है अदरक और इलायची। तो इसको अब मैं इस उबलते दूध में डाल दूँगी। दूध यहाँ पे मेरा 2 मिनट तक पक चुका था, तो मैंने फ्लेम को अब लो कर दिया है और साथ इसमें मैंने डाल दिया है अदरक और इलायची जो मैंने कूटी हैं वो इसमें शामिल कर दी हैं। और अब इसको मैं लो फ्लेम पे ना 3 से 4 मिनट इसी तरह पकने दूँगी ताकि अच्छी तरह से अदरक और इलायची का जो फ्लेवर है ना वो इस दूध में आ जाए। तो जब अदरक और इलायची का फ्लेवर पक कर इस दूध में शामिल होगा तो हमारी चाय बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगी। इसमें हम पत्ती अभी नहीं डालेंगे, इसे इसी तरह ही 3 से 4 मिनट तक पकने देंगे। अब अगर आप चीनी डालना चाहते हैं तो साथ ही 2 चम्मच चीनी भी ऐड कर दें, क्योंकि मैं चीनी के बगैर चाय बना रही हूँ तो इसलिए मैं चीनी नहीं डाल रही। 2 से 3 मिनट पक चुकी है चाय। अब इसके अंदर 2 टीस्पून मैंने पत्ती ऐड कर दी है और अब इसको ना इसी तरह फेंटते हुए मैं पकाती जाऊँगी। आप घर में जो भी चाय की पत्ती इस्तेमाल करते हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं, डाल सकते हैं इस चाय में। मैंने इसमें दानेदार पत्ती डाली है 2 टीस्पून 2 कप के हिसाब से। तो इंशाल्लाह ताला गारंटी है मेरी, एक बार आप मेरे इस तरीके से चाय बनाकर पी लेंगे ना तो आपको ये बेहद पसंद आएगी और आप हमेशा इसी तरह चाय पियेंगे और कहेंगे कि होटल वाली चाय जैसे पी ली है, घर की चाय तो ये बिल्कुल लग ही नहीं रही है। तो व्यूअर्स आपने इस तरीके को मुकम्मल फ़ॉलो करना है और मुझे फ़ीडबैक देना है कमेंट्स बॉक्स में कि आपको चाय बनाने का ये तरीका कैसा लगा और आपकी कैसी चाय बन के तैयार हुई। अब इसको फेंटते हुए 3 से 4 मिनट तक पकाएंगे और ये चाय पीते ही आपके पूरे दिन की थकन उतर जाएगी। आपका सर एकदम से जो भारी हो रहा होगा तो वो हल्का हो जाएगा। 3 से 4 मिनट तक चाय को फेंटते हुए मैंने पका लिया है और देखें कितना ज़बरदस्त कलर आ चुका है। जायका भी इंतहाई लाजवाब होगा, बहुत ही मज़ेदार सी कड़क चाय बन के तैयार होती है। तो इस स्टेज पर आपने इसको फेंटते हुए पकाना है ताकि ताकि जो चाय है ना हमारी वो फ्लफ़ी सी हो जाए। तो अब हम चाय देखें पक के तैयार है, तो अब मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो आई होप व्यूवर्स कि आपको मेरी चाय बनाने की ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा ताकि आपको मेरी नई आने वाली अच्छी अच्छी वीडियोस इसी तरह देखने को मिलती रहें और बेल आइकन के बटन को भी दबा लीजिएगा। तो इंशाल्लाह ताला मिलूँगी नेक्स्ट नई ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।